अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आजकल बहुत ज़्यादा लोगों को कोलेस्ट्रॉल हुआ है ईटिंग टू मच हलवास, ड्राई फ्रूट्स एंड लॉट ऑफ फैटी स्टफ़, जिसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल जो है वो हवा की बुलंदियों पे पहुंच गया। तो आज का टोटका क्या है? आपने 25 ग्राम लेनी है सौंफ, आपने 25 ग्राम लेना है काला ज़ीरा, आपने 25 ग्राम लेना है पिसी हुई दालचीनी, आपने 25 ग्राम लेनी है कलवंजी, और इन तमाम चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है। इसको ग्राइंड कर लें, इसका पाउडर बना लें। आधी चमची सुबह, आधी चमची शाम आपने लाजमी लेनी है ताकि आपके कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम हो। जी, आजकल बहुत ज़्यादा व्यूअर्स क्वेश्चन आ रहा है कि बहुत ज़्यादा लोगों को खुश्क खांसी है, विच मीन्स दैट इट्स अ नॉन प्रोडक्टिव कॉफ, बलगम नहीं है लेकिन खुश्क बहुत है। अच्छा, अब इस खुश्क खांसी का कैसे इलाज करना है? सबसे पहले तो सिम्टम्स सुन लीजिए। रात को एकदम से दौरा पड़ जाना खांसी का, बात करते करते दौरा पड़ जाना, खाना खाते हुए होते आना और वो खुश्क थ्रोट होना। तो उसके लिए एक तो ये बहुत नेसेसरी है कि आप जो भी चाय या मशरूब पिएँ, गर्म मशरूब या सूप पिएँ, उसमें थोड़ा सा आप कोकोनट ऑयल जो है उसके कुछ ड्रॉप्स डाल लीजिए। दैट्स गोइंग टू कीप योर गला जो है उसको तर रखेगा। इसके अलावा जो है खुश्क खांसी के लिए हनी लें। हनी को के अंदर असल शहद जो जिनको पहचान है, अच्छा हनी लें। हनी के अंदर डालिए आप जनाब जिंजर थोड़ा सा, और उसके अंदर आप यानी कि जिंजर का जूस थोड़ा सा, और उसके अंदर आप डालें काली मिर्च, और उसके अंदर आप पीस के, और आपने डालना है बड़ी इलायची के दाने जो हैं उनको पीस के, और ये आप मुरक्कब बना के ना एक अपनी जगह पे रख लें, किसी प्याली में या किसी चीज़ में, किसी बॉटल में बंद कर लें। और वो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा जो है आप बच्चों को, या 1 साल से ऊपर से तमाम लोग ये ले सकते हैं, या डायबिटिक ना हो तो ये आप इसको चटाते रहें उनको, ताकि उनकी खांसी जो है वो सही रहे। रात को अपने तकिए जो हैं वो 2 ले लें। जिनको एसिडिटी की वजह से होती है, प्लीज़ फैटी ग़िज़ाओं से परहेज़ करें, स्मोकिंग से परहेज़ करें, पैसिव स्मोक से परहेज़ करें, और अपनी सेहत का ख्याल रखें। मीनवाइल लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय चैनल।